फीडर स्ट्रिप होने से कोरंगी, मेट्रोवोल, गुलशन इकबाल, औरंगी टाउन, कस्बा कॉलोनी, पंजाब कॉलोनी, सरजानी टाउन, तीसर टाउन, काठौर, गडाब सिटी में बिजली बंद हो गई। इसके अलावा बिन कासिम, गुलशन हदीद, बल्दिया, इत्तेहाद टाउन, गुलिस्तान जोहर, रेलवे कॉलोनी, PCHS, नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजमाबाद, सर सैयद टाउन, ख्वाजा अजमेर नगरी और लियाकताबाद के इलाके मुतासिर हुए। नाजरीन, नॉर्थ कराची, मलीर, गडाब, गुलशन मेमार, लियाकताबाद, बल्दिया, मॉडल कॉलोनी, खोखरा पार, गुलिस्तान जोहर, गुलशन इकबाल, पंजाब कॉलोनी, मंगोपीर, माड़ीपुर, औरंगी, लांढी और कोरंगी के इलाके भी मुतासिर हुए। कराची में मानसून का सीजन शुरू हो गया। महकमा मौसमियात की जानिब से बारिश की पेश गोई के बावजूद